तो भाई लोग आज मेरे को एक बंदा मिलता है जो बोलता है कि प्यार में ज़्यादा दर्द होता है, तो मैं बोलता हूँ कि भाई कभी 3 बंदे को मार के लास्ट वाले बंदे से मरे हो, जैसा मेरे साथ इस राउंड में होगा। देख सकते हो आप लोग, सामने 4 बंदे हैं, एक को मैंने क्या ही हेड मारा। एक का किल तो मुझे मिल गया है, बाकी एक और बंदा आ रहा है सामने से। एक हेड लगा है, हेड दूसरा हेड डाउन, भाई 2 बंदा डाउन है। भाई तीसरा बंदा कटाना से मारेंगे हम इसे। भाई तीसरा बंदा भी डाउन हो गया है। क्वार्टर हो सकता है हमारा, मगर वह बंदे को पता है हमारी एचपी नहीं है और वो रश भी कर रहा है शायद से। किसको किसको लगता है 3 बंदे को मार के एक से मरने पे ज़्यादा दुख होता है, कमेंट करें।